हेलो दोस्तों, सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल गरी टेक में। और आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे Realme 3 जो अभी फ़िलहाल लॉन्च हुआ है इंडिया में। तो आते हैं इस पे क्विक अनबॉक्सिंग पे। जैसे हम इसको बॉक्स ओपन करते हैं तो हमें मिलेगा कुछ पेपर वर्क्स और ओके सिलिकॉन केस आपको मिल जाता है Realme की तरफ से ऑफिशियली। क्लियर सिलिकॉन केस मिलेगा आपको आपके अपने फ़ोन के लिए, वो अच्छी बात है। और आ जाते हैं हम फ़ोन में। ओके, हमारे पास है ये रेडियंट ब्लू कलर वर्जन। पीछे से तो बहुत ही शाइनिंग दे रहा है, पर ये इसमें आपको ग्लास बॉडी नहीं मिलेगी। ओके, आ जाते हैं केबल की तरफ। तो केबल आपको USB मिलेगा, मतलब USB 2.0 मिलेगा। इसमें आपको माइक्रो USB मिलेगा, इसमें आपको टाइप C मिलेगा नहीं। ओके, पावर एडेप्टर, बस ये चीज़ थी बॉक्स का। आ जाते हैं Realme 3 की तरफ। तो सामने से आप देख सकते हो इसको ड्यू ड्रॉप डिस्प्ले मिलेगा, जो Realme 2 Pro में था वही है। उसमें भी फुल HD डिस्प्ले नहीं मिलेगा, जैसे कि Redmi Note 7 में आपको फुल HD मिलेगा, इसमें फुल HD नहीं मिलेगा। और बैटरी की बात की जाए तो बैटरी बहुत ही ज़्यादा है, Redmi Note 7 से ज़्यादा है। Redmi Note 7 में 4000 mAh है, पर इसमें आपको मिलेगी 40 to 30 mAh की बैटरी, मतलब 200 mAh ज़्यादा आपको मिलेगा बैटरी के डिपार्टमेंट में। और डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले तो इसमें फुल HD है, मतलब फुल HD नहीं मिलेगा इसमें आपको, वो बात है इसमें। ओवरऑल के लुक की बात करें, कलर फिनिश की बात करें तो बहुत अच्छा है। इसमें कोई एक्सपेंडेबल मेमोरी कार्ड भी आप इसमें डाल सकते हो, ये बहुत अच्छी बात है। आपको ड्यूअल सिम मिलेगा, ड्यूअल स्टैंड बाय, और मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी मिलेगा आपको। नीचे आपको मिलेगा स्पीकर ग्रिल और 3.5 mm है ऑडियो जैक मिलेगा आपको। पीछे की तरफ आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा। ओके, इसमें पीछे आपको यूनी बॉडी मिलेगी, मतलब इसमें ग्लास बॉडी नहीं है। जैसे Redmi Note 7 में आपको ग्लास बॉडी मिलती है, इसमें ग्लास बॉडी नहीं मिलेगी आपको। जैसे Realme 2 Pro में था वैसी बॉडी है, यूनी बॉडी। वैसे दूर से तो कोई चूज मालूम नहीं होता है, पर पास से अगर देखोगे आपको पता चल जाएगा कि ये प्लास्टिक बॉडी है या ग्लास बॉडी है। तो आ जाते हैं ओवरऑल प्रोसेसर के बारे में। प्रोसेसर इसमें मिलेगा आपको Helio P70 और Android 9 मिलेगा इसमें आपको। और इसमें आपको Gorilla Glass 3 प्रोटेक्शन मिलेगा। Redmi Note 7 का वीडियो अगर आपको देखना है तो हमारे चैनल पे लाइव है, आप उसको देख सकते हो। उसमें आपको Gorilla Glass 5 मिल रहा है, इसमें आपको 3 मिल रहा है। ये कंपेरिजन था कुछ। बात करते हैं OS की, तो इसमें आपको ColorOS 6 मिलेगा, जो Android 9.0 के ऊपर बेस्ड है, जो Realme ने अभी लॉन्च किया है। तो ये बहुत अच्छी बात है, आपको लेटेस्ट 9 मिल रहा है। और ओवरऑल और लुक का डिस्प्ले के इसमें आपको IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है 6.22 इंच की, 19:3 रेशियो का। इसमें आपको फ्रंट ग्लास मिलेगा, पीछे की बॉडी प्लास्टिक मिलेगी आपको। ओवरऑल लुक और सब कुछ देखते हुए, कैमरा को देखते हुए बहुत अच्छा है। सेल्फी कैमरा आपको इसमें 13 MP का मिलेगा, और मेन कैमरा आपको 13 MP या 2 MP का मिलेगा डेप्थ सेंसिंग के लिए। और इसमें आपको नाइट मोड भी मिलेगा Realme की तरफ से ऑफिशियली। ओवरऑल इसमें आपको 3 कलर्स में वर्जन में मिलेगा, ब्लैक, डायनामिक ब्लैक और रेडियंट ब्लू में। ये बहुत अच्छा वैसे तो ओवरऑल की बात की जाए तो बहुत अच्छा फ़ोन है, पर इसमें आपको 3GB रैम, 4GB रैम और या 32 या 64 में मिलेगा। 128GB का वर्जन इसमें आपको नहीं मिलेगा। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आपको उसको एक्सटेंड करने का दूसरा डालना पड़ेगा, एक्सटेंडेबल मेमोरी कार्ड डालना पड़ेगा, जो कि इसमें सपोर्टेड है Realme 3 में। कैमरा भी बहुत अनलॉकिंग बहुत फास्ट है, इसमें AI का भी बहुत सारा यूज़ किया गया है Realme में। अनलॉकिंग और सब कुछ बहुत फास्ट था, कैमरा शटर स्पीड भी बहुत अच्छी थी। ओवरऑल की बात की जाए तो वैसे तो बहुत सेम ही है Redmi Note 7 हो या ये, पर इसकी प्राइसिंग में बहुत फ़र्क है। इसमें 1000 रुपीज़ आपको कम देने पड़ेंगे Redmi Note 7 से। इसमें आपको 9000 में मिलेगा ये स्मॉलर वर्जन, 3GB 32 और 11000 में मिलेगा आपको 4064, मतलब 1000 का डिफरेंस मिल रहा है। पर कोई बात नहीं, दो ब्रांड्स अलग है, दो ब्रांड्स की अलग स्पेशलिटी है, दो ब्रांड्स के प्रोसेसर अलग है। इसमें आपको Helio मिलेगा, उसमें आपको स्नैपड्रैगन मिलेगा। अगर आप स्नैपड्रैगन के लवर्स हो तो आपको Redmi Note 7 लेना चाहिए, ऑब्वियस है गाइस। पर आपको इसका कलर ओवर ग्रेडियंट अच्छा लग रहा है, अब Realme 3 भी ले सकते हो। डू बोथ फोन्स आर गुड। इसमें आपको Bluetooth 4.0 मिलेगा, या वो कोई बात नहीं है, अभी प्राइस थोड़ी कम ले रहे तो इतना भी दे रहे, अच्छी बात ही है, नो प्रॉब्लम। ओवरऑल लुक और सब कुछ अच्छा है फ़ोन का। पीछे का ग्रेडियंट कलर बहुत इसको लुक फील दे रहा है। तो ये था हमारी क्विक अनबॉक्सिंग। सब्सक्राइब टू माई चैनल फॉर मोर, स्टे ट्यून्ड।